Hello class, today we shall discuss about the paper Teacher Education in Global Perspective, and we shall pay attention and discuss the very core topic, that is innovations in secondary teacher education. So in short, I am going to present you the topic of innovations in secondary teacher education under the guidance and supervision of Dr. Shravan Kumar. Let's begin the discussion. When we talk about teacher education, before we understand the concept of teacher education, it is important for us to understand the concept of education. We know that education, a lot in the country depends on the quality of education being imparted into its classrooms. Education pe kafi kuch nirbhar karta hai, and when it comes to the developing countries like India, then it becomes even more significant, crucial and important. We can understand the importance of education by a report which is titled National and Education Development, and this report was submitted to the Government of India by the National Education Commission, that is also known as Kothari Commission. In its report, the Commission begins its report by the opening lines, and it says, "The destiny of India is being shaped into her classrooms." तो इस एक सेंटेंस से हम एजुकेशन की वैल्यू, एजुकेशन की इम्पोर्टेंस को समझ सकते हैं. एजुकेशन इज एन इंस्ट्रूमेंट दैट अपग्रेड्स द लाइफ ऑफ पीपल, दैट ब्रिंग्स बेटरमेंट, एंड एजुकेशन इज समथिंग दैट रेजेस द लिविंग स्टैंडर्ड्स ऑफ द मासेस. व्हेन इट कम्स टू टीचर एजुकेशन, teacher education is all about educating teachers how to educate. Teacher education implies it's all about educating the young learners who are going to be the potential teachers of tomorrow, the art, the skill of imparting education. जब कभी भी हम बात करते हैं टीचर एजुकेशन की, टीचर की, तो चाणक्य की बात हमारे मन में हमेशा आनी चाहिए. वो कहते हैं, शिक्षक कभी भी साधारण नहीं होता, विकास और प्रलय दोनों ही उसकी गोद में खेलते हैं. सो टीचर एजुकेशन इम्प्लाइज टू द एजुकेशन एंड ट्रेनिंग इम्पार्टेड टू द प्रोस्पेक्टिव टीचर्स which equips them with skills, attitudes, knowledge and develops their personality and modifies behavior to perform some specific teaching related tasks in the classroom and beyond. Now, it is important for us to understand the concept of teacher education and teacher training. Very often we think that both are the same. But no, these two concepts are not the same. Teacher training is a narrow concept that implies, that is concerned with the practice and skill of methodologies, but not with the knowledge of background theories. Whereas teacher education is associated with both theory and practice that deals with development of skills, inculcation of virtues and formation of attitudes. So teacher education is a broad concept, whereas teacher training is a narrow one that comes within the ambit of teacher education itself. So the difference is not only limited in textual context, but the difference is also prevalent in conceptual context. Secondary education. In India, education is generally categorized into three broad categories:
primary education, secondary education and higher education. Primary education, we know that it develops the very basic survival skills, while on the other hand, the main objective of secondary education is to make the people social, to make them enable so that they may survive socially in a social context in their neighborhood, while the aims and objectives of the higher education is to develop critical thinking. हम यहाँ पे primarily बात करेंगे secondary education की, because we shall stick to the topic. Secondary education is a crucial phase of education continuum that links the basic education, that means primary education, and higher education like a bridge. हमारा learner, हमारा बच्चा primary education में जो सीखता है उसका वो उपयोग सेकेंडरी एजुकेशन में करता है, और सेकेंडरी एजुकेशन उसको प्लेटफॉर्म देती है प्राइमरी एजुकेशन में सीखे गए प्रिंसिपल्स को प्रयोग में लाने का, और साथ ही साथ इट इनेबल्स द चाइल्ड टू मेक अ रोड मैप फॉर हायर एजुकेशन. सो सेकेंडरी एजुकेशन बाय एंड लार्ज इट वर्क्स लाइक अ linking phase between primary education and higher education, and that is why the role and responsibility of R as teacher becomes more crucial, becomes more important, more demanding towards secondary education. मैं यहाँ पे secondary education के context में UNESCO की एक report that is titled Secondary Education Reform Towards a Convergence of Knowledge Acquisition and Skills Development 2005 को quote करना चाहूँगा. ये कहते हैं Secondary Education is the phase in the education continuum responsible for the development of the young during their adolescence, the most rapid phase of their physical, mental and emotional growth. It is at this very education level, particularly in its first cycle, where values and attitudes formed at primary school are more firmly ingrained alongside the acquisition of knowledge and skills. मैं समझता हूँ कि ये definition, ये रिपोर्ट जो लिखता है सेकेंडरी एजुकेशन के बारे में, ये हमारे लिए मोर देन इनफ है टू अंडरस्टैंड द इम्पॉर्टेंस ऑफ सेकेंडरी एजुकेशन इन द प्रोसेस ऑफ इम्पार्टिंग एजुकेशन इन एनी कंट्री. इनोवेशंस इन टीचर एजुकेशन, लेट्स अंडरस्टैंड व्हाट इज इनोवेशन. सो इनोवेशन इज द एबिलिटी टू थिंक बियॉन्ड द बाउंड्रीज and create something that is different and something that did not exist earlier. Generally, it implies for systematic changes and reforms to increase productivity and make a system more effective. So basically, innovation ka matlab thinking out of the box hai. Kuch aisa karna jo pehle nahi kiya gaya tha, aur kuch aisa achieve karna jo bhi pehle achieve नहीं किया जा सका था. यहाँ पर मैं आपको, वी हैव अ वेल नोन मैनेजमेंट गुरु जिनका नाम है शिव खेड़ा, और उन्होंने एक अच्छी पुस्तक लिखी है यू कैन विन. मैं उनको कोट करना चाहूँगा. वो ये कहते हैं विनर्स डोंट डू डिफरेंट थिंग्स, दे डू द सेम थिंग्स डिफरेंटली. अर्थात कि जो इनोवेशन होता है वो चीज़ों को, वो नई चीज़ों को करने में नहीं होता है, कई बार वो चीज़ों को एक नए सिरे से, एक नए ढंग से, नई प्रक्रिया से करने से होता है. और जब हम बात करते हैं इनोवेशंस इन टीचर एजुकेशन, देन इट रिफर्स टू द प्रैक्टिस ऑफ इंट्रोड्यूसिंग न्यू टूल्स, टेक्निक्स, अडेप्टिंग टीचिंग मैथड्स एंड मैथडोलॉजीज to achieve the aims and objectives.
So it's all about innovations in teacher education. हम यहां पर देखते हैं कि पृष्ठभूमि क्या रही टीचर एजुकेशन की, और जब हम बात करते हैं पृष्ठभूमि की, बैकग्राउंड ऑफ टीचर एजुकेशन, तो सबसे पहले हमारे मन में वैदिक काल आता है. इन वैदिक पीरियड जब गुरुकुल सिस्टम ऑफ एजुकेशन, गुरुकुल शिक्षा प्रणाली हुआ करती थी, वहां पे जो आचार्य हुआ करते थे वो वरिष्ठ शिक्षार्थियों को, बाकी शिक्षार्थियों को शिक्षा देने की सलाह दिया करते थे, या उन्हें ये कार्यभार या दायित्व दिया जाता था कि वरिष्ठ शिक्षार्थी जो जूनियर शिक्षार्थी हैं उनको पढ़ाएं, उनको शिक्षा प्रदान करें. तो ये एक अनौपचारिक तरीका था. इट वॉज एन इनफॉर्मल बिगिनिंग ऑफ टीचर एजुकेशन दैट बिगेन इन वैदिक पीरियड. आफ्टर दैट we also come to know that we have various systems of education in Buddhist period, then Jain period, but finally when it comes to Islamic system of education, Islamic शिक्षा पद्धति, वहां से हमें monitorial system या monitorial प्रणाली देखने को मिलती है. Monitorial system was all about giving the control of a classroom to a good pupil, a good student. So, in the absence of teacher, जिसे वो उस्ताद कहते थे या कहते हैं, उनकी अनुपस्थिति में एक अच्छे शिक्षार्थी को कक्षा का दायित्व सौंपना, ये मॉनिटोरियल सिस्टम था. यहाँ पर टीचिंग तो नहीं होती थी, बट इट वॉज restricted and limited to controlling the class. इसका भी काफी योगदान रहा. और जब हम बात करते हैं modern times की, teacher education in India was given important by the European missionaries, जो हमारे देश में आए और जिन्होंने missionaries की शुरुआत की, तो उन्होंने teacher education पे ध्यान देना शुरू किया. अब हम बात करते हैं कि need of teacher education, ये बड़ा ही स्वाभाविक है. education अपने आप में इतना महत्वपूर्ण विषय है, तो हम समझ सकते हैं कि education, शिक्षा कैसे प्रदान की जाए. educating the teachers that how to educate the learners, ये अपने आप में बहुत ही महत्वपूर्ण बिंदु है. so when it comes to need of teacher education, it's all about revitalization and strengthening of teacher education is a must to uplift teaching standards in the country. Education is the most powerful means that brings betterment in the life of people and raises their living standards. Hence, to ensure quality learning and grooming of potential leaders of tomorrow, upgradation of teacher education is much needed. हम समझ सकते हैं कि देश में peace, progress और prosperity को promote करने के लिए, बढ़ावा देने के लिए, इनकी स्थापना करने के लिए शिक्षा या teacher education का अपना महत्व है. Because education is directly linked with teacher education. The better we have, the better quality we have of teacher education, the better we have the quality of education. अब हम बात करते हैं innovation की teacher education में. देखिए, innovation की जब हम बात करते हैं तो सबसे पहले हमारे मन में National Policy of Education 1986 आता है, जिसने कि बहुत महत्वपूर्ण recommendations दी. One of the recommendations recommended by National Policy of Education 1986 was the establishment of an autonomous body to look after teacher education in the country. That became National Council for Teacher Education, that is popularly known as NCTE. और इसी के साथ National Policy of Education ने एक टिप्पणी भी की थी
And I quote, teacher education system in India needs an immediate revamp, reform and overhaul. जो टीचर एजुकेशन है हमारे देश में, इसको रिफॉर्म करने की अति आवश्यकता है और बहुत जल्दी हमें इसे रिफॉर्म करना है. और इसीलिए उसने NCTE के एस्टेब्लिशमेंट की रिकमेंडेशन दी. आगे बढ़ते हैं और जब हम बात करते हैं सेकेंडरी टीचर एजुकेशन की, तो यहाँ पे दो महत्वपूर्ण तथ्य हमारे सामने आते हैं. पहला, establishment of SCERT. The way we have a central body, National Council for Education, Research and Training. Similarly, उसको decentralize किया गया और state level पे State Council of Education, Research and Training की स्थापना की गई, जिसे SCERT कहा गया. साथ ही साथ इसे और डिसेंट्रलाइज करने के लिए डिस्ट्रिक्ट इंस्टीट्यूट्स ऑफ एजुकेशन एंड ट्रेनिंग डाइट्स की स्थापना की गई. और मैं आपको बता दूं, डाइट्स की स्थापना की रिकमेंडेशन भी नेशनल पॉलिसी ऑफ एजुकेशन 1986 ने ही दी थी. NCTE विच वॉज रिकमेंडेड बाय नेशनल पॉलिसी ऑफ एजुकेशन 1986, it recommended education through radio. It recommended teacher education through radio and television. और फिर हमें ज्ञानवाणी, आकाशवाणी पर एक प्रोग्राम मिलता है जिसका नाम ज्ञानवाणी है, जो कि पहले से, जो कि काफी समय से चलाया जा रहा है. It is devoted to teachers and guardians. शिक्षकों के लिए है और अभिभावकों के लिए भी है. और साथ ही साथ ज्ञान दर्शन नाम का एक चैनल, एक नेशनल चैनल एस्टैब्लिश किया जाता है फॉर द सेम कॉज, दैट मींस फॉर टीचर एजुकेशन. इससे शुरुआत होती है, इससे हम कह सकते हैं कि एक इनफॉर्मल टीचर एजुकेशन की शुरुआत की जाती है थ्रू ज्ञानवाणी एंड ज्ञान दर्शन. लेकिन आज हमारे पास ऐसे बहुत सारे चैनल्स, ऐसे बहुत सारे रेडियो फ्रीक्वेंसीज और सोशल मीडिया पे ऐसे न्यूमरस प्लेटफॉर्म्स अवेलेबल हैं विच आर डायरेक्टली और इनडायरेक्टली कंट्रीब्यूटिंग टू टीचर एजुकेशन. इनोवेशंस की बात करते हैं जब हम सेकेंडरी टीचर एजुकेशन में, तो हमारा ध्यान जाता है डेवलपमेंट ऑफ स्किल्स फॉर पोटेंशियल टीचर्स. केवल पढ़ाना ही पर्याप्त नहीं है, स्किल्स का विकास करना भी उतना ही आवश्यक है. और इसी तथ्य को ध्यान में रख के स्किल्स डेवलपमेंट के लिए या स्किल्स डेवलपमेंट पर भी जोर दिया गया. एम्फेसिस वाज आल्सो गिवन ऑन कम्युनिकेशन स्किल्स. कम्युनिकेशन स्किल्स फॉर अ टीचर इज एक्सट्रीमली इंपॉर्टेंट बिकॉज टीचिंग इज ऑल अबाउट कम्युनिकेटिंग. अगर टीचर के पास कम्युनिकेशन स्किल्स में वो लैग करेगा, then how he can be an effective teacher, how he can make the learners understand and grasp the concepts. तो communication skills का भी होना अति आवश्यक है और इस पर भी काफी जोर दिया गया, काफी कार्य किया गया. साथ ही साथ life skills पर भी काम किया जाना शुरू किया गया. आज के 2-3 दशक पहले cooking, storytelling, these things were not considered or they were not given much importance due to gender stereotypes. लेकिन आज के समय में कुकिंग एक कला है और इसका, और इसको हम फुल्ली एक्सेप्ट भी करते हैं, एक्नॉलेज भी करते हैं, एंड दीज थिंग्स आर गिवन अ प्रॉपर वेटेज बिकॉज दीज आर द स्किल्स दैट कैन सेव वंस लाइफ. तो लाइफ स्किल, सॉफ्ट स्किल्स, कम्युनिकेशन स्किल्स, स्किल्स फॉर टीचर्स, ये सारी चीजों की बात होनी शुरू हुई और इन पर कार्य करना शुरू किया गया. ये भी एक अति महत्वपूर्ण फेज है इनोवेशंस में व्हेन इट कम्स टू सेकेंडरी टीचर एजुकेशन. ट्रेनिंग टू टीच थ्रू टीचिंग एड्स.
The ultimate aim of teaching is to make learning more engaging, more interactive, more productive and more effective. हम ये प्रयास करते हैं कि with minimum efforts we could reach to maximum output. और इसी महत्वपूर्ण बिंदु को ध्यान में रख के टीचिंग एड्स पे कार्य करने शुरू किए गए. टीचिंग एड्स को टीचर एजुकेशन में इंट्रोड्यूस किया गया ताकि वो लर्नर्स के होलिस्टिक डेवलपमेंट में उन टीचिंग एड्स के थ्रू एक अच्छा रोल प्ले कर सकें और उन्हें कॉन्सेप्ट्स को भली भांति समझाने में सफल हो सकें. अगला बिंदु अत्यंत महत्वपूर्ण है जिसे हम कहते हैं टीचर एंड टेक्नोलॉजी. इट इज अ पाथ ब्रेकिंग डेवलपमेंट when teaching technology is coupled with teaching through technology. बात पर ध्यान दीजिएगा. Teaching technology and teaching through technology are two different things. For example, teaching about computer is a different thing, but teaching through computer is a different thing. हमें ये पता है कि 1986 की NPE ने पहली बार हमारे देश में कंप्यूटर शिक्षा की बात की. यहां पर हमें ये बात समझनी होगी कि टीचिंग को, या हम ये कहें कि टीचर एजुकेशन को ग्लोबल पर्सपेक्टिव में लाने के लिए, ग्लोबल लेवल पे कंपीट करने के लिए हमने टीचिंग थ्रू टेक्नोलॉजी, यानी हमने हमारे टीचर्स को ट्रेन करना शुरू किया कि वो टीच कर सकें थ्रू टेक्नोलॉजी. और मैं समझता हूँ कि इसका प्राइम और क्लासिकल एग्जाम्पल आप और हम हैं, क्योंकि मैं यहाँ से आपको पढ़ा रहा हूँ और आप अपने साइड से मुझे सुन पा रहे हैं, समझ पा रहे हैं, पढ़ पा रहे हैं. मैंने एक वीडियो प्रेजेंटेशन बनाया, उसे अपने चैनल पे अपलोड किया, आप तक पहुँचाया और आप उसे देखेंगे और आप देखने के साथ साथ मुझे फीडबैक भी देंगे. तो टीचिंग थ्रू टेक्नोलॉजी वाज़ अ पाथ ब्रेकिंग मूवमेंट, एक बहुत बड़ा मूवमेंट रहा है टीचर एजुकेशन के इतिहास में. और इसी के साथ इंट्रोडक्शन होता है ब्लेंडेड लर्निंग का और फ्लिप्ड क्लासरूम्स का. ब्लेंडेड लर्निंग, देखिए हम अंग्रेजी भाषा में कहते हैं दैट रोम वाज नॉट बिल्ट इन अ डे. कोई भी बड़ा विशालकाय परिवर्तन रातों रात नहीं होता है. तो ब्लेंडेड लर्निंग वो प्रक्रिया थी जिसने ट्रेडिशनल क्लासरूम को टेक्नोलॉजी से जोड़ने का प्रयास किया, यानी कि धीरे धीरे हम टेक्नोलॉजी को अडॉप्ट करें. फ्लिप्ड क्लासरूम्स में क्या हुआ कि इसने हमारे टीचिंग पर्सपेक्टिव को बदल दिया. जैसे कि पहले हम क्लासरूम में शिक्षा देते थे और बच्चों को उन्हें गृह कार्य देते थे, इसने इसको रिवर्स किया. यानी कि पहले हमने बच्चों को मटेरियल दिया, उन्हें स्वयं पढ़ने को कहा और उसके बाद क्लासरूम में उसका डिस्कशन होना शुरू हुआ. तो ब्लेंडेड लर्निंग और फ्लिप्ड क्लासरूम्स, दीज आर वन ऑफ द रिवोल्यूशनरी इनोवेशंस व्हेन इट कम्स टू सेकेंडरी टीचर एजुकेशन. इनोवेशंस के पर्सपेक्टिव में टीम टीचिंग, कोलैबोरेटिव टीचिंग और कोऑपरेटिव लर्निंग का भी अपना विशेष महत्व है. लेट मी टेल यू दैट टीम टीचिंग, कोलैबोरेटिव टीचिंग एंड कोऑपरेटिव लर्निंग, दीज आर द सिनोनिम्स ऑफ ईच अदर. यहाँ पर क्या होता है कि लर्नर्स और टीचर मिलके दे वर्क एज अ टीम, दे कोलैबोरेट विद ईच अदर एंड दे कोऑपरेट वन अनदर इन द सक्सेसफुल इम्पार्टिंग ऑफ टीचिंग लर्निंग प्रोसेस. और साथ ही साथ रिफ्लेक्टिव टीचिंग को भी इंट्रोड्यूस किया गया ताकि हमारे भावी शिक्षक, जो कि एक बहुत महत्वपूर्ण दायित्व का निर्वाह करने जा रहे हैं भविष्य में, वो अपनी टीचिंग स्किल्स को स्वयं उसका आकलन कर सकें. रिफ्लेक्टिव मीन्स टू रिफ्लेक्टिव का मतलब ये रिफ्लेक्शन से है, यानी कि हम अपनी टीचिंग स्किल्स को, उसका रिफ्लेक्टिव, उसको हम देख पाएं, समझ पाएं कि हम कितने सफल रहे हैं अपने दिए गए कार्य को, अपने दायित्वों का निर्वाह करने में.
और अब हम बात करते हैं इनोवेटिव रिफॉर्म्स की। इनोवेटिव रिफॉर्म्स भी इन्हीं इनोवेशंस का ही एक हिस्सा हैं, इन्हीं का एक अंग है। सबसे पहले टीचर एजुकेशन प्रोग्राम्स ड्यूरेशन बीइंग एक्सटेंडेड टू 2 years। बहुत कमेटी और कमीशंस ने इसके रिकमेंडेशंस दी, बट द फाइनल रिकमेंडेशन केम फ्रॉम जस्टिस वर्मा कमेटी, जो ये कहते हैं कि टीचर एजुकेशन प्रोग्राम्स लाइक बीएड एंड एमएड में जो भी क्रियाकलाप हम कराते हैं या कराना चाहते हैं टीचर एजुकेशन को प्रभावी बनाने के लिए, उसके लिए 1 वर्ष पर्याप्त नहीं है। इट मस्ट बी एक्सटेंडेड फॉर 2 year ड्यूरेशन एंड इन द ईयर 2015 इट वॉज इम्प्लीमेंटेड, और तब से बीएड और एमएड को 1 साल से 2 साल का कर दिया गया। साथ ही साथ इंट्रोडक्शन ऑफ इंटीग्रेटेड टीचर एजुकेशन प्रोग्राम्स, इसमें बहुत सारे प्रोग्राम्स को इंटीग्रेट किया गया, जैसे कि बीएड और एमएड को कंबाइन करके 3 साल का करना या बीए के साथ बीएड को मर्ज करके 4 साल का कर देना। इंटीग्रेशन भी एक इनोवेशन का ही काइंड है, एक उसी का प्रारूप है। साथ ही साथ स्पेशलाइजेशन ऑफ कोर्सेस, कंटेंट्स को कोर्सेस को स्पेशलाइज करना, उन्हें स्पेशल कैटेगरीज में डिवाइड करना और टीचर्स को उनकी स्पेशलाइजेशन के अकॉर्डिंग उनको टीच करना, शिक्षा देना, और साथ ही साथ कैटेगराइजेशन ऑफ स्पेशल एजुकेशन। हम जानते हैं कि हमारे यहाँ शिक्षा जो टीचर एजुकेशन है वो 2 फील्ड में काम करती है, स्पेशल एजुकेशन और जनरल एजुकेशन, तो इनको कैटेगराइज करना भी इनोवेटिव रिफॉर्म्स के अंतर्गत ही आता है। तो ये सारी लिस्ट थी उन महत्वपूर्ण इनोवेशंस की जो अभी तक सेकेंडरी टीचर एजुकेशन में की गई हैं। मैं समझता हूँ कि हमने इस पे काफ़ी बात की है, बहुत सारे रिफॉर्म्स और बहुत सारे इनोवेशंस की बात की है जो अभी तक सेकेंडरी टीचर एजुकेशन में इम्प्लीमेंट किए गए हैं। आई होप आई बिलीव दैट दिस डिस्कशन will surely enrich your understanding and knowledge when it comes to secondary teacher education. And I expect that if I have missed something that you know, then kindly share with us so that we could enrich one another. On this very note, बहुत-बहुत शुभकामनाओं के साथ, मैं दीपक गुप्ता, नमस्कार, धन्यवाद।